अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सुलेमान अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सॉफ्ट टेक्नोलॉजी टूल्स। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हमारे पास एक मोबाइल आया था सैमसंग का, सैमसंग S10 5G। उसमें एक इशू ये आ रहा था कि फ़ोन जो था वो स्टार्ट नहीं हो रहा था, पावर ऑन नहीं हो रहा था। तो उसका हमने इशू तो पहले ही ढूंढ लिया था क्या मसला था उसका, लेकिन फिर उसके बाद उसके ऊपर वीडियो भी बनाई। तो वीडियो जो है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, फ़ोन किस कंडीशन में आया था मैं वो भी दिखा दूंगा और किस तरीके से था वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आए शुरू करते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये डिवाइस है हमारे पास, S10 5G है ये। तो इसको जो है आप देख सकते हैं इस कंडीशन के अंदर हमारे पास आया कि ये ऑन नहीं हो रहा। तो इसको हम पावर ऑन भी करते हैं तो डिवाइस जो हमारी वो पावर ऑन नहीं होती। ये देख सकते हैं, इसको पावर ऑन कर रहे हैं तो डिवाइस जो है वो पावर ऑन नहीं हो रही। डिवाइस बिल्कुल बंद है, ना ये चार्ज हो रही है, कोई भी इशू नहीं। मतलब ये ऐसा नहीं हो रहा कि इससे कोई चीज़ जो है वो क्लियर हो जाए कि इसके चार्जिंग का इशू है या क्या। तो हमने इसका जो है बेसिकली इसका जो इशू था वो ढूंढा है, तो आए आपके साथ भी वो शेयर कर देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये हमारी जो डिवाइस है उसका बोर्ड है। तो बोर्ड, यहाँ पे कैमरे होते हैं, ये जो स्पेस देख रहे हैं आप, यहाँ पे कैमरे होते हैं। तो कैमरों के अंदर हमने जो है वो उसके जो नीचे आईसी होते हैं वो हमने चेक किए हैं, कैपेसिटर जो होते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे जो कैपेसिटर थे वो शॉर्ट थे, वो पावर नहीं ले रहे थे, तो हमने उनको कर दिया रिमूव। मैं पिक्चर भी साथ शेयर कर दूंगा, आप पिक्चर में से भी देख सकते हैं उसको जूम करके। ये वाले कैपेसिटर अगर आप रिमूव करते हैं तो उसके बाद आप जब कैपेसिटर चेक करेंगे, शॉर्टेज जो कैपेसिटर शॉर्ट होगा उसको रिमूव कर दें। हमारा तो ये शॉर्ट था, मोस्टली यही शॉर्ट होता है। अगर आपका कोई और शॉर्ट है तो आप उसको रिमूव कर दें। उसके बाद ये देखें, हम अपनी डिवाइस को करते हैं पावर ऑन, और जैसे ही हम इसको बटन को प्रेस करते हैं तो हमारी जो डिवाइस है वो देखें आपके सामने, तो वो डिवाइस जो है वो ऑन हो चुकी है। S10 5G, सैमसंग गलेक्सी S10 5G। ये बिल्कुल डेड हालत में आया था। तो बेहतर है कि इसको कुछ भी आप दूसरा चेक करने से कि इसको वॉश करें या कोई भी ऐसे चीज़ जैक वगैरह, उससे बेहतर आप इसके बोर्ड को एक दफ़ा चेक कर लें कि वो कोई चीज़ कैपेसिटर या कोई चीज़ शॉर्ट ना हो। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।